ये फ्रेंड्स जो कि ये बैटरी मैंने जो कि पहले पिछली वीडियो मैंने आपको दिखाया था कि जो कि ये बैटरी है, ये बैटरी ख़राब हो चुका है। तो कस्टमर तो अभी तक नहीं आया है, इसलिए मैंने इसको रख देता हूँ। जब कस्टमर आएगा मैं कस्टमर को बोलूँगी कि आपका जो कि बैटरी है, ये बैटरी ख़राब हो गया है और नया बैटरी डालना पड़ेगा। तो क्या कस्टमर बोलेगा, हमको दिखाएंगे कि लगाना चाहिए कि नहीं। ये वाला देखिए जो कि फैन है, ये वाला फैन देखिए जो कि डीसी वाला फैन है, यहाँ पर लगता है ये बैटरी। ये वाला फैन यहाँ पर लगता है फ्रेंड्स।